सत नाम वाहे गुरु, सत नाम वाहे गुरु। सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी, तनासरी महला पहला, जीवा तेरा नाए मन आनंद है जियो, साचो साचा नाओ गुण गोविंद है जियो, जीवा तेरा नाए मन आनंद है जियो, साचो साचा नाओ गुण गोविंद है जियो, गुर ज्ञान अपारा सिरजनहारा, जिन सिर जे तिन गोए परवाना आया हुक्म पठाया, फेर न सकै कोए आपे कर वेखै सिर सिर लेखै, आपे सुरत बुझाए नानक साहिब अगम अगोचर, जीवा सच्चे नाए आपे कर वेखै सिर सिर लेखै, आपे सुरत बुझाए नानक साहिब अगम अगोचर, जीवा सच्चे नाए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। परम सम्मान योग सर्वरे कायनात वालिए कुल आलम शब्द गुरु रब्बी ज्ञान दे सागर, धन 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 सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दी निर्मल गोद अंदर सुभायमान वडभागी गुरसिख सतसंगी जनों, मालक दी अपार दया दृष्टि दे सदका सचखंड श्री हरिमंदर साहिब विखे जो अमृत वेले धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी ने मुख वाक बख्शिश कीता है, उस दी विचार करन अते सुन वास्ते सरबत माई भाई गुरु चरणा दे विच जुड़ बैठे हां। ये अमृतमई बचन पहले पातशाह जाहर पीर जगत गुरु नानक साहब जी दे उचारण कीते हुए तनासरी राग अंदर धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे पावन अंग 688 ते शोभनीक हन। शब्द दे पांच पदे ने, सतगुरु जी ने समुचे ही शब्द दे द्वारा सानू सारिया नू परमात्मा दे नाम सिमरन नाल जुड़न दी प्रेरणा कीती है, और नाल ही आरंभक पंक्तियां विच ए निर्णा भी दे रहे ने कि हे भाई परमेश्वर दा नाम जप के जिथे मेरे मन विच चाओ खुशियां खेड़े आनंद पैदा हुंदा है, उत्थे परमात्मा दा सिमरन प्रभु दी याद ही असल विच साडा आत्मक जीवन है। जिवें शरीरक तौर ते सवास चल रहे होण असी कहने आ कि मनुख जिउंदा है, जिस दिन सवास रुक जाण भावें कोई किसी भी जात नाल किसी भी इलाके नाल संबंधित होवे असी ए नहीं कहिंदे
ਵੀ ਇਹ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਵਾਂਗੇ ਇਹ ਮ੍ਰਿਤਕ ਹੈ। ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਨਿਰਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਲਕ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਰੁਕ ਜਾਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵੀ ਸੁੰਦਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਈਏ, ਸਾਡੀ ਉੱਚੀ ਕੁੱਲ ਚੰਗਾ ਖਾਨਦਾਨ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਮੁਖੀ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅਖਵਾਉਂਦੇ ਹੋਈਏ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਿ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨਵਾਨ ਵੀ ਕਹਿਣ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਧਨ ਹੋਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਿਆਂ ਜਦੋਂ ਸਵਾਸ ਨਿਕਲ ਜਾਣ ਤੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਦੇ ਆ ਮ੍ਰਿਤਕ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸਿਮਰਨ ਰੁਕ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਿਰਣਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤ ਸੁੰਦਰ ਕੁਲੀਨ ਚਤੁਰ ਮੁੱਖ ਗਿਆਨੀ ਧਨਵੰਤ ਮ੍ਰਿਤਕ ਕਹੀਐ ਨਾਨਕਾ ਜੇ ਪ੍ਰੀਤ ਨਹੀਂ ਭਗਵੰਤ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਜੀਵਨ ਹੈ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਬਚਨ ਹੈ ਮਰਨੰ ਬਿਸਰਣੰ ਗੋਬਿੰਦੈ ਜੀਵਨੰ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵਣੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਨਿਰਣਾ ਦਿੱਤਾ ਆਖਾਂ ਜੀਵਾਂ ਵਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਉ। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸਰਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਸਵਾਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋਣ ਤੇ ਸਰੀਰਕ ਜੀਵਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਕਰਕੇ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਤਮਕ ਤੌਰ ਤੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਦਾਅਵਾ ਕਰੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਉਂਦਾ ਹਾਂ ਪਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾਲਕ ਦੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤੁਰਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਲੋਥਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨੇ। ਮਰਨਾ ਜਾਹੀ ਜਿੰਨਾ ਵਿਸਰਤ ਨਾਮ, ਨਾਮ ਬਿਹੂਨ ਜੀਵਨ ਕੌਣ ਕਾਮ। ਮਤ ਜਾਣੋ ਜੱਗ ਜੀਵਨ ਦਾ ਦੂਜਾ ਭਾਏ ਮੋਆਸ। ਮਤਾ ਜਾਣੋ ਕਿ ਜਗਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਟੁੱਟ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਗਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਵੀ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ। ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸਰੀਰਕ ਜੀਵਨ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਤਮਕ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਉਹ ਬਚਨ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੰਗਾਰ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਚੈਲੰਜ ਕਰੇ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਧਰਮ ਕਰਮ ਦਾ ਜਦੋਂ ਬੇਪਤੀ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਜੀਵੈ ਪਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ, ਪਰ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇਨ੍ਹਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ? ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਜੀਵਿਆ ਜਿਸ ਮਨ ਵਸਿਆ ਸੋਏ। ਜਿਉਂਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸੱਚਾ ਪ੍ਰਭੂ ਵਸਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਅਵਰ ਨਾ ਜੀਵੈ ਕੋਏ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਜਿਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਥੋੜੀ ਜੀ ਰਿਆਇਤ ਦਿੱਤੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਜੀਵੈ, ਜੇ ਮਨ ਵੀ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜਿਉਂਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਜਿਉਂਦੇ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਪਾਤ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਸਨਮਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਹੀ ਮੋਇਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹਾਂ। ਜੇ ਜੀਵੈ ਪਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ, ਭਾਵ ਜੇ ਉਹ ਜਿਉਂਦਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਪਤ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਪਤ ਲੱਥ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ ਚੈਲੰਜ ਕਰੇ, ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਪਰ ਪ੍ਰਕਰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇੱਥੇ ਜੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਜਿਉਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਜੀਵਿਆ ਜਿਸ ਮਨ ਵਸਿਆ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਅਵਰ ਨਾ ਜੀਵੈ ਕੋਏ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਜੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਵੀ ਜੇ ਮਨ ਵੀ ਲਈਏ ਵੀ ਉਹ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਜੀਵੈ ਪਤ ਲੱਥੀ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਨਮਾਨ ਨਹੀਂ। ਸਭ ਹਰਾਮ ਜੇਤਾ ਕਿ ਸਿਖਾਏ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖਾਂ ਵਾਰ ਯਤਨ ਕਰਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਹਲਾਲ ਦੀ ਕਮਾਈ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਉੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਆਚਰਣ ਹੈ। ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਹਲਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਬਲਕਿ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਠੱਗੀਆਂ ਚੋਰੀਆਂ
जां बईमानी करन दी आदत पै जावे ते आपां कहिंदे आ वेखो इहनूं हराम खोरी दी आदत पै गई है। असंख चोर हराम खोर साहब कहिंदे उह चोर वी ने उहनां नूं हराम खोरी दी आदत वी है जिहड़े मालक नालों टुट गए ने सब हराम जेता किश खाए। इस करके ज्यौंदे कौन ने जिन्हां ने परमात्मा नूं सिमरिया है। भाई साहब भाई गुरदास जी उन्हां नूं एक दिन किसी जग्यासू ने प्रश्न किया कि जे तुहानूं रहण वास्ते सोहना घर दे दईए सौण वास्ते सोहने बिस्तरे पलंग सोहनी सुंदर सेजा होवे इत्थे तक कि हर प्रकार दे घर विच सुख होण पर जे तुसी परमात्मा नूं ना सिमरो ते की तुहाडे पास इस तरह आत्मक जीवन कायम रहेगा। ते भाई गुरदास जी ने अग्गों उत्तर दिता कि यह सारा कुछ तो दुखदाई है। इस तरह डरावना ते भयानक है जिवें लोग कहिंदे ने जमदूत बड़ा अवैड़ा है। भाई गुरदास जी ने उत्थे शब्द वरते कहन लगे बिन प्रे सिहजा भवन आन रूप रंग देखिया सकल जमदूत पै भयान है। गुरु की बाणी विच भी निरना आया है प्रभ स्वामी कंत विहूणिया मीत सज्जन सब जाम जेड़े रब तो टुट गए उन्हां दे मित्र सज्जन भी उन्हां नूं जाम दिसदे ने। कबीर जां घर साध न सेवीऐ हर की सेवा नाहीं ते घर मरहट सार के भूत बसै तिन माहे। आम करके मकान विच ते घर विच अंतर आपां कहिंदे आ कि पुरश जदों तैयार करदा है वह मकान है ते इस्त्री जदों उहदे विच समान सजाउंदी है तरतीब दिंदी है उदों वह घर बनदा है। कईआं ने घर दी होर परिभाषा रखी वखो वखरे अंदाज नाल पर मेरे साहब कहिंदे सारा कुछ मौजूद होवे घर उदों तक घर नहीं जदों तक जिन्ने घर दिता है उहदे नाल असी जुड़े नहीं। जेम प्रसाद बसें सुख मंदर तिसें ते आए सदा मन अंदर। भाई गुरदास जी नूं दूसरा प्रश्न किया गया कि लोग कई बार मन परचावे वास्ते वधिया वधिया राग नाद सुनते ने संगीत दियां धुनां उन्हां विच चित जोड़ के कहिंदे ने साडा मनोरंजन हो रहा है। दुनिया दियां कथा कहानियां लोकी सारी सारी रात वेखो नावल पढ़ते रहिंदे ने। जे किते उन्हां नूं कहिए भाई जपजी साहब का पाठ पढ़ लवो ते कहणगे साडे पास समा नहीं। आ कई बार साडे घरां विच आपां वेखदे आं जिहड़े ये कहणगे कि साडी हुण नजर नहीं ऐनक लग गई असीं पाठ किवें पढ़ीए। सारा सारा दिन कोई रसाला पढ़ना होवे अखबार पढ़नी होवे मैगजीन पढ़ना होवे वह कदे थकदे नहीं। पता नहीं उस वेले उन्हां कोलों कित्थों नजर आ जांदी है। साहब कहिंदे जे किते इस तरह दुनिया का राग नाद दुनिया का संगीत दुनियावी कथा कहानियां नाटक चेटक ते भाई गुरदास जी कहिंदे ये तो परमात्मा तो बिना इस तरह ने जिवें किते अणियां वाले तिखे तिखे तीर आके कलेजे विच लगदे होण। दूसरा बचन उन्होंने कहा कहण लगे बिन परे राग नाद बाद ज्ञान आन कथा दुसै कहिंदे इस तरह असह ने जिवें किते तिखे तिखे तीर दी नोक आण के चुभदी होवे दुसै उरबान है। उरबान का अर्थ है हिरदे विच जिवें किते तिखे तीर आके लगे होण। उन्हां नूं जग्यासू ने तीसरा प्रश्न किया कहण लगे जे किते पहनण लई वधिया कपड़े दे दईए छकण वास्ते वधिया भोजन अते कई तरह दे रस कस होण पर तुसी परमात्मा नाल नहीं जुड़े की तुहाडे कोल जीवन है। ते भाई गुरदास जी कहिंदे इह तां सारा कुछ इस तरह जिवें किते बहुत तेज जहर हथ ते रख के उहदा फक्का मारना होवे जां किते बलदी होई अग दे विच कोई अपने आप नूं कवे मैं छाल मार के जिउंदा रह सकां नहीं रह सकदा। भाई साहब ने बचन कहे कहण लगे बिन परे असन बसन अंग अंग सुख बिखिया बिखम औ बैसंतर समान है। तिन्ने उदाहरणां दे के अखीर ते फिर जग्यासू नूं क्योंकि वह बार बार प्रश्न करदा सी उहनूं निरना देण वास्ते भाई गुरदास जी कहिंदे जिवें इक मछली है ना मछली नूं कोई पानी विच्चों बाहर कढ के मखमली बिस्तरियां ते पा दवे उहनूं खाण वास्ते वधिया वधिया पदार्थ दे दवे की मछली ज्यौंदी रह सकदी है।
साहब कहिंदे ज्यों मछली बिन पाणी है क्यों जीवन पावै। मछली दा ते जीवन पाणी है क्योंकि मछी दे परिवार वांग जीवन मरना बिसरै पाणी। मछली दा आधार पाणी है ते भाई गुरदास जी कहिंदे बिन परे मानो मीन सलल अंतरगत। परमात्मा नाल जुड़न तो बिना यह इसी तरह जिवें एक मछली दा जीवन तां पाणी है पर उन्हू पानी तो कोई बाहर कड के कवे कि असी तुहानू शाही महल बना दिने पर वह ज्योंदी नहीं रह सकती। भाई साहब कहण लगे बिन परे मानो मीन सलल अंतरगत जीवन जतन बिन प्रीतम ना आन है। इसे तरह रब नाल जुड़न तो बिना होर जतन कीत्या कहिंदे साडा जीवन जेड़ा है वह कायम नहीं रह सकता। असल विच जिंदगी है ही जेड़ी परमात्मा दे नाल जुड़ गई। भाई साहब भाई नंद लाल जी नूं पुछया गुरु कलगीधर पातशाह ने मौत की है जिंदगी की है ते उन्होंने उत्तर दिता कहण लगे अमृत वेले दा जागना ते प्रभु नूं सिमरना यह गुरमुखां दी जिंदगी है। बेदारी अस्त जिंदगी ए आर पाने शौक ते पुछया मौत की है कहण लगे गफलत अज जादे खुदा। जिस दिन मैं परमात्मा दी याद तो गाफलपुणा कर लवा मूह मोड़ लवा मैं समझदा उस दिन मेरी मौत हो गई है। धन गुरु नानक साहब जी सानू निरना दे रहे ने कि हे प्रभु तेरे नाम नू जप के साडे कोल आत्मक जीवन ते जदों असी तुहानू विसार दिने आ इह तां जिवें किते आत्मक मौत आके वापर जांदी है। जिवें जिवें सवास चलण शरीरक जीवन कायम रहिंदा है जिवें जिवें सिमरन चले मालक दी याद अंदर कायम रवे तिवें तिवें साडा आत्मक जीवन कायम रहेगा। शब्द दे पांच पदे होण करके आपां बहुता विस्तार विच नहीं जा सकते। आओ हुण सतगुरु साहब जी दे बख्शिश कीते अमृतमई बचना दी विचार नाल जुड़ना करिए। सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी। तनासरी महला पहला जीवा तेरा नाए मन आनंद है जियो। साहब जी कृपा कर रहे ने हे प्रभु मैं तुहाडे नाम नू जप के ज्यौंदा हां यही मेरे मन विच खुशी है चाओ है आनंद है खेड़ा है। तुहाडे तो बिना कौतक कोड तमाशियां चित ना आवस नाओ नानक कोड़ी नरक बराबरे उजड़ सोई थाओ। तुहाडे तो बिना करोड़ा आनंद होण तुहाडे तो बिना लखां खुशियां होण कहण लगे ओ तां बिलकुल उजाड़ बियाबान अते नरक दे बराबर है पर हे प्रभु तेरे नाल जुड़िया साडे जीवन विच खुशी चाओ आनंद पैदा हुंदा। साचो साचा नाओ गुण गोविंद है जियो। हे भाई धरती दे जीवां दे मना दी जानन वाला जो प्रभु गोविंद है जो धरती दा आसरा है पाव गोरख सोजन गोए उठाली। गोविंद कह लवो गोपाल कह लवो गोरख कह लवो। वेखो जोगी एक व्यक्ति नू गोरख कहंदे सन पर गुरु जी ने गोरख किनू कहा जेड़ा गो मीन धरती ते रख मीन धरती दी रखवाली करन वाला गोरख सो जिन गोए उठाली। गोपाल कौन गो मीन धरती पाल दा अर धरती दे जीवां नू पालन वाला। इसे तरह गोविंद दा अर्थ है जेड़ा मन दी जानन वाला है अंदर दी हालत नू समझन वाला है वो गुणा दा खजाना भी है ते साचो साचा नाए उदा नाम भी उदे वांग सदा थिर रहन वाला है। वड्डा साहिब ऊंचा थाओ ऊंचे उपर ऊंचा नाओ। वो तां जिथे आप ऊंचा है उदे वांग उदा नामना भी बहुत उच्चा है सदा थिर रहन वाला है। गुर ज्ञान अपारा सिरजनहारा जिन सिरजे तिन गोए। गुरु दे ज्ञान द्वारा ही ए सोझी प्राप्त हुंदी है कि मालक बेअंत गुणा दा धारनी है ते उन्ने ए सारी सृष्टि नू साजिया है ते ओही इस सृष्टि नू नाश करन वाला है। परवाना आया हुक्म पठाया फिर ना सका कोई। जदों भी तुर तो लिखिया हुक्म
परवाना रूपी पत्र मालक दा जीव कोल आ जांदा है मौत दे सदे दे रूप विच, उनू कोई लखां जतन भी करे कि मैं मोड़ दवा नहीं मोड़िया जा सकदा। वेखो अदालतां वल्लों समण आउण ते कोई रिश्वत दे के थोड़ा समा कढ सकदा है, कोई झूठ बोल के कि तू जाके कह दवी कि उह घर नहीं मिलिया, कुछ समा कढ़िया जा सकदा है। पर साहब कहिंदे जिस दिन जम दे दूत मौत दा सुनेहा लैके आ जांदे ने, लिखिया आया गोविंद का वणजारिया मित्रा, उठ चले कमाणा साथ, एक रत्ती बिलमना देवनी वणजारिया मित्रा, उन्नी तकड़े पाए हाथ। हुण जिन्हां नूं आदत पै गई है कि असी सिफारिश नाल काम करवा सकदे आ, रिश्वत दे के काम हो जांदा है, वह मौत दे फरिश्ते नूं भी कई बार इदां कहण दा जतन करदे ने। की कहिंदे ने, करो अरदास गाम किश बाकी, लियो नबेर आज की राती। वो कहिंदे ने मैं पहली गल ते तैनू बेनती करदा भी मैनू अज दी रात दे दे, क्योंकि आ पिंड विचों मेरा कुछ हिसाब किताब आ, कुछ लैणा देना, किसे कोलों कुछ लैणे ने, किसे दा कुछ देना, मैं रात ते अगला दिन वह नहीं मैं तुहाथों मंगदा, मैं तुहाडे नाल तुर पवांगा, ते फिर कल दी नमाज वह भी मैं राह विच ही पढ़ लवांगा, ते जिहड़ी मैं कलैक्शन करनी है उहदे विचों कुछ ना कुछ रिश्वत। कहण लगे, हे जमां दे दूत, मैं तुहानू भी दे दवांगा। करो अरदास गाम किश बाकी, लियो नबेर आज की राती, किश भी खर्च तुम्हारा सारों। कहिंदे कुछ खर्च पानी, कुछ रिश्वत तुहानू भी दे देंगा, सुबह नवाज सराए गजारो, कल दी नमाज मैं राह विच ही पढ़ लवांगा, होर समा नहीं मंगदा। पर कहिंदे उन्हां ने एक रत्ती भर भी समा जेड़ा वह नहीं दिता। साहब कहिंदे धुरों लिखिया परवाना जदों आ जांदा है ना, फिर उन्हूं कोई मोड़ नहीं सकदा। आपे कर वेखै सिर सिर लेखै, आपे सुरत बुझाई। गुरु दे ज्ञान द्वारा ही यह सोझी मिलती है कि परमात्मा आप ही सृष्टि नूं साज के फिर इहदी संभाल कर रहा है। वैसे वेखे दा अर्थ हुंदा है अखां नाल वेखणा, पर बहुती वार गुरबाणी विच वेख्या शब्द संभाल वास्ते आया है। जिस हथ जोर कर वेख्या सोए, जिस दे हथ ताकत है वह सृष्टि नूं साज के फिर सृष्टि की संभाल करदा है। हुण सानू तां एक परिवार की संभाल करनी पवे, एक संस्था चलाउणी पवे, ते आपां कई वार खफा हो जाने, खिज जाने, रो पैने, गुस्से विच आ जाने, पर मालक सारी सृष्टि का निजाम प्रबंध चलाउंदा होया बड़ा खुश है। वेखै विगसै कर विचार, वह वेखदा भी है संभालदा भी है, ते नाल दी नाल खुश भी हुंदा है। उहदे मन अंदर सदा खेड़ा है, चाओ है, उहनू कोई कल्पना नहीं, उहदे मन अंदर कोई रोह नहीं, उहदे मन अंदर कोई किसी प्रकार का फिक्र नहीं है। नानक साहिब अगम अगोचर जीवा सचे नाए। पहले पदे दी सतगुरु जी संपूर्णता कर रहे ने, हे नानक मेरा साहब अगम अगोचर का भाव है कि वह साडे ध्यान गोचरे नहीं आ सकता, साडी जीवा की उत्थे तक गमता नहीं। गम का अर्थ हुंदा है पहुंचना, ते अगम जिथे आपां पहुंच नहीं सकते। अगम अगोचरा तेरा अंत ना पाया, अंतो ना पाया किना तेरा, अपना आप तू जाने, क्योंकि वह अपना आप जानदा, उहदे बारे कोई उहदा था नहीं पा सकता। इस करके उस अगम अगोचर प्रभु दे नाल उहदे सिमरन द्वारा ही सांझ पाई जा सकती है। तुम सारे अवर ना कोए आया जाए से जियो। हे मेरे मालक जी, जिथे तहाडा असी अंत नहीं पा सकते, तहाडी साची नाई सिफत सलाह विच जुड़ के साडा आत्मक जीवन है, उथे ए भी निर्णा होया कि तुम सर अवर न कोए, तहाडे वर्गा होर कोई नहीं, तुदनो छोड़ जाइए प्रभ कै धर, आन ना बिया तेरी समसर। इस करके तुहाडे बराबर होर कोई नहीं, क्योंकि जेड़ा भी जगत विच आउंदा है ना वह इथों तुर जांदा है, किसे दा कोई पक्का टिकाणा नहीं। दुनिया कैस मुकामे, साहब कहण लगे दुनिया विच किसे दा मुकाम नहीं। दिन रब चलै निस सस चलै, तारका लख पलोए, दिने सूरज चल रहा, रात नूं चंद्रमा ते तारे चल रहे ने, टिकाणा असल विच किहदा है। साहब कहण लगे मुकाम ओही एक है,
इको ही प्रभु है जेड़ा सदा निचल है। जदों अवतारां दी पूजा दी गल चली ते सतगुरु जी नूं पुछया भी तुसी परमात्मा दी पूजा नाल क्यों जोड़दे हो, साहब कहण लगे वेखो पहिया घुमदा पर जेड़ा धुरा हुंदा ना धुरा स्थिर रहिंदा, धुरे दे दुआले ही पहिए ने घुमना है, ते जे धुरा भी घुमण लग पवे ते फिर खिमा करना उत्थे पहिया जेड़ा उहदी कोई अहमियत नहीं। साहब कहण लगे परमात्मा निचल है, अवतार आउण ते जाण वाले ने, इस करके परमात्मा नाल जुड़ो क्योंकि धुरा ओ है जेड़ा चलाए मान नहीं। किसन सदा अवतारी रूदा कित लग तरै संसारा, जेड़े आउण ते जाण वाले ने ओ परमात्मा दे भेजे होए ने, प्रभु आप स्थिर है, ओ निचल है, इस करके भाई सारा संसार आउण ते जाण वाला है। हुक्मी होए न बेड़ा परम चुकाए से जियो। हां जेड़े उस मालक नाल जुड़ जान, जेड़े ओदी रजा नू हुक्म नू समझ लैन, आवन जाना हुक्म तिसे का हुक्म है बूझ समावेंगे, उना दी भी फिर भटकना जेड़ी है ओ मालक खत्म कर दिंदा। गुर परम चुकाए अकथ कहाए सच में है साच समाना। गुरु ने जदों कृपा कीती अकथ प्रभु नू कहा के ओदी सिफत सलाह करवा के जिन्हां दी भटकना खत्म कर दिती, ओ फिर सच्चे प्रभु विच थिर रहण वाले मालक विच जुड़े रहिंदे ने, लीन हो जांदे ने। बड़े माण नाल कहिंदे ने अब तो जाए चढ़ै सिंघासन मिले है सारंग पानी, राम कबीरा एक भय है कोई न सकै पछानी, नामै नारायण ना ही भेद राम कबीरा भेद न भाई। ओ बिल्कुल परमात्मा नाल एक मिक हो जांदे हन। आप पाए आप समाए हुक्मी हुक्म पछाणा। हुक्म विच ही प्रभु ने जीवां नूं पैदा कीता, हुक्म विच ही अपने विच लीन करदा, ते जिन्हां नूं रजा विच तोर के अपने हुक्म दी पहचान करवा दिंदा। सच्ची वडियाए गुर ते पाए तू मन अंत सिखाए। ए सच्ची वडियाई असल विच गुरु तो ही प्राप्त हुंदी है, ते फिर समझ आउंदी है कि प्रभु ही अंत वेले साडा सखा है सहाई होण वाला। नानक साहिब अवर ना दूजा नाम तेरे वडियाए। दूसरे पदे दी सतगुरु जी संपूर्णता कर रहे ने, हे नानक परमात्मा तो बिना प्रभु वर्गा होर कोई दूजा नहीं, इस करके सच्चे नाम विच जुड़ना ही वडियाई है, यही साडी इज्जत पत मान सम्मान है। तू सच्चा सिरजनहार अलख सिरंदिया जियो। ए प्रभु जी तुसी सच्चे थिर रहण वाले सिरजनहार हो, अलख भाव तुहानू लख्या नहीं जा सकदा, सारी सृष्टि नू तुसी ही सिरंदे दा अर्थ हुंदा बनाउन वाले हो। एक साहेब दोए राह वाद वधंदिया जियो। मालक ता इको ही ने पर मार्ग दो ने, एक जम्मण ते एक मरण वाला। साहब कहिंदे इसे तरह जीव वख वख झगड़िया विच कला कलेश विच पए होए हन। दोए राह चलाए हुक्म सबाए जन्म मुआ संसारा। परमात्मा ने आप ही ये दो मार्ग तोरे ने, एक जन्म ते एक मरण वाला। ए मार्ग संसार को नानक थिर नहीं कोई, प्रभु ने लेव तात दोए राह है, दो तरह दे मार्ग दिते ने। जीव संसार विच आउंदे ने हुक्म विच तुर जांदे ने, जम्मण मरना हुक्म है भाणा आवै जाए। जिस प्रभु ने जीव नूं संसार विच भेजिया हुंदा ओही इनू बुला लैंदा। नाम बिना नाही को बेले बिखलादी सिर पारा। नाम तो बिना असल विच जीव दा कोई मददगार नहीं है, मनुख सारी उम्र मोह माया रूपी जहर दा भार अपने सिर ते चुकी फिरदा। इसे करके भगत रविदास जी ने कहा ना कि मैं राम नाम धन लादिया बिखलादी संसार। संसार दे जीवां विच ते प्रभु भगतां विच इयो अंतर है। कहण लगे मैं राम नाम दा धन लद्या ते संसारी जीव बिख्या जहर दे नाल लद्दे पए ने। सतगुरु साहिब जी ने निर्णा दिता कहण लगे कि नाम तो बिना कोई साडा मददगार नहीं,
दुनिया का डाक्टर भैन भरा केवल इस दुनिया में सहायता कर सकते ने। वैदो ना वाई भैनो ना भाई एको सहाई राम है। उथे जाके तो केवल एको परमात्मा ही सहायता करदा। संग सखा सब तज गए को ना निभ्यो साथ कहो नानक के विपत मैं टेक एक रघुनाथ। सब कहिंदे दुनिया की मोह माया का भार इसे तरह है जिवें किसी मालक का समान कुली चुकद विगारी कह लवो वो अपने सिर ते ट्रंक चुकद गठड़ी चुकद। जे ते वो ये समझे कि मैं जिथे जाके सिर तो भार ला देना उथे जाके मैनू ए मजदूरी मिल जानी फिर ते ठीक है। जे वो सिर ते चुकिया ट्रंक जां गठड़ी विगारी भार ढोण वाला यह समझे कि मैं मालक एदा बन गया ते साहब कहिंदे फिर गड़बड़ हो जाएगी ना। बिलकुल इसे तरह असी विगारी हां जीवन तो लैके मरण तक केवल भार ढोण वाले हां। साहब कहण लगे वस्तुआं इथे छड़ के तुर जाना है ज्यों बिगारी कै सिर दीजै दाम ओ खसमै के गिरे उन दुख सहाम। ज्यों राखा खेत उपर पराए खेत खसम का राखा उठ जाए। खेत ता मालक दा हुंदा राखा ता चिड़िया अडाउन वाला राखी करन वाला उन्हें ते मजदूरी लैनी है। साहब कहण लगे तिस खेत कारण राखा कड़ै किस कै पालै कशु ना पड़ै। ओ जिहड़ा राखा हुंदा ओ उच्ची उच्ची आवाज नाल चिड़िया अडाउंदा राखी करदा पर असल विच ओ ओदा मालक नहीं हुंदा। इसे तरह असी संसार दे विच एक विगारी दी तरह और इस विगार नू प्रवान करना है। साहब कहिंदे वेखो नीकी तेरी विगारी तेरी विगार सानू चंगी लगदी है क्योंकि सूरज चंद्रमा तारे सारे तेरे हुक्म विच विगार करदे पए ने ना। भै विच पवन वह सदवाओ भै विच चलै लख दरियाओ। साहब कहिंदे भै विच धरती दबी भार ओदी रजा विच तुर के ओदी विगार करनी है पर साहब कहिंदे मालक नहीं बन जाना क्योंकि इस दुनिया विचों धन पदार्थ तेरे नाल जाने कोई नहीं। हुक्मी आया हुक्म ना बूझै हुक्म सवारण हारा। हुक्म विच ही जीव संसार ते आया पर हुक्म नू बुझदा नहीं क्योंकि हुक्म मनन लग्या भी असी चलाकी कर जाने आ। भावें गुरु दा हुक्म होवे परमात्मा दा हुक्म होवे ते भावें अकाल तख्त दा हुक्म होवे जेड़ा हुक्म साडे अनुसारी है ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਉਲਟ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ। ਜਨਮ ਚੰਗਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰ ਲਿਆ ਬਚਪਨ ਚੰਗਾ ਜਵਾਨੀ ਚੰਗੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰ ਲਈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਬੁਢਾਪਾ ਆਉਂਦਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਕਲਫ ਲਿਆ ਕੇ ਫਿਰ ਚਿੱਟਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੌਤ ਤੋਂ ਡਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਯਤਨ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਵੇਖੋ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਲਾਕੀ। ਚਲਾਕੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੋਟਾਪੇ ਦਾ ਰੋਗ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿਓ। ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਸ ਹੁਕਮ ਹੀ ਮੰਨਣਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕੀ? ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਂਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਜੇ ਮੈਂ 3 ਵਾਰ ਵੀ ਗਿਣਤੀ ਕਰਾਂ ਤੇ 15 ਕੁ ਰੋਟੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਸ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ 10 ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਆਵੀਂ ਤੂੰ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵੇਂਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਗਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਾ ਪਿਆ। ਡਾਕਟਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਚੱਲ ਅਗਲਾ ਹਫ਼ਤਾ ਤੂੰ ਹੁਣ 10 ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 5 ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਾ ਪਿਆ। ਫਿਰ ਗਿਆ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵਿੱਚ 3 ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਇਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ 15 ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 10 ਕਹੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ 15 ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਲਾ ਕੇ 10 ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਈਆਂ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਰੋਟੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘੱਟ ਗਈ ਪਰ ਆਟਾ ਓਨਾ ਹੀ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ 10 ਕਹੀਆਂ ਤੇ 10 ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਫਿਰ 5 ਤੇ ਗੱਲ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ 15 ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ 5 ਫੁਲਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ 15 ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਲਾ ਕੇ ਮੈਂ 3 ਰੋਟੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗਾ? ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਸ ਫਿਰ ਤੇ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਹੀ ਰੱਖ ਹੈ। ਹੁਣ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣ ਵਿੱਚ ਚਲਾਕੀ ਵੇਖੋ ਕਿ ਰੋਟੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਘੱਟ ਗਈ ਪਰ ਆਟੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਹੁਕਮ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਭਾਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਮੰਨੀਏ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਤੇ ਨਾ ਹੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਸਾਡੇ ਅਨੁਸਾਰੀ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਿਆ ਨਹੀਂ। ਹੁਕਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਭਾਣੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਭਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਚਿੱਕੜ ਵਿੱਚ ਲੋਟਾ ਸੁੱਟਿਆ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕੱਢੋ। ਬਾਬਾ ਸ੍ਰੀ ਚੰਦ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁੱਟਿਆ ਕਿਉਂ? ਬਾਬਾ ਲਖਮੀ ਦਾਸ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ
पर भाई लैणा कहिंदा भी गल चिकड़ दी नहीं, गल ते गुरु दे हुक्म दी है। उसे वेले चिकड़ वे छाल मारी ते लोटा बाहर कढ लिया। साहब कहिंदे हुक्म विच जीव संसार ते आया पर इहनू जन्म चंगा लगा, पर उस हुक्म नू इहने बुझिया नहीं। उस हुक्म विच मौत आई, बुढ़ापा आया, इन्हें उस हुक्म नू मोड़ दिता। नानक साहेब शब्द सिंजापै साचा सिरजनहारा। तीसरे पदे दी सतगुरु जी संपूर्णता कर रहे ने, हे नानक ओ साहेब मालक शब्द दे द्वारा ही समझ विच आ सकदा क्योंकि वह सच्चा थिर रहन वाला अते सिरजनहार है। भगत सोहे दरबार शब्द सुहाया जीओ। हे प्रभु तेरे भगत शब्द वे जुड़ के अपने जीवन नू सोहना बना लैंदे ने, तेरे दर ते शोभदे ने। भगत तेरा मन भावंदे दर सोहन कीरत गावंदे, सेई सुंदर सोहने साध संग जिन बहने। तेरे भगत तेरे दर ते तेरी कीर्ति करदे सोहने लग रहे ने, शोभ रहे हन। बोले अमृत बाण रसन रसाया जीओ। तो सदा ही अपनी रसना करके प्रभु दी सिफत सलाह दी बाणी उचार दे हन। रसन रसाए नाम तिसाए गुर कै शब्द विकाणे। वो अपनी रसना नू रसा के भाव शब्द नाल जोड़ के सदा ही नाम दी प्यास अपने हिरदे विच प्रगट करदे ने, ते गुरु दे शब्द राही अपने आप नू परमात्मा तो कुर्बान करी रखदे ने। दुनिया दे सारे सुख त्याग दिंदे ने, कुर्बान कर दिंदे ने। गुर कै शब्द वकाणे दा अर्थ है वो विके रहिंदे ने। वो कहिंदे ने मुल खरीदी लाला गोला मेरा नाउ सुभागा, गुर की बचनी हाट बकाना जित लाया तित लागा। वो गुरु दे बचना तो विक जांदे ने, अपने आप नू बह कर दिंदे हन। पारस परसे ऐ पारस होए जा तेरा मन पाणे। गुरु रूपी पारस नू स्पर्श करके वो पारस ही बन जांदे ने जेडे हे प्रभु तेनू पा जांदे ने। वेखो दुनिया दा पारस अठां धातां विचों कोई धात लै आओ उहनू सोना बनाउंदा है। कदे दुनिया दा पारस किसे धात नू पारस नहीं जे बनाउंदा, पर गुरु पारस है। ते जदों धात रूपी भाई लैणा सिख गुरु दी शरण विच आया, लैणे से अंगद किया अंगद से अल्लाह कर दिया। कहन लगे भाई लैणा रूपी धात नू पारस नाल सुहा के केवल सोना ही नहीं बल्कि पारस बना दिता कि तू अपने वर्गे होर सिख बना सकदा। पंजां प्यारियां नू अधिकार दे दिता। और तवारीख इस गल दी साखी भरदी है कि 1699 दी विसाखी तो बाद जिन्ने भी अमृत संचार होए गुरु गोबिंद सिंह साहब जी आप फिर किसी नू अमृत नहीं सन छकाउंदे। पंजा प्यारियां नू अधिकार दे के पारस बना दिता कि जिवें असी तुहानू सिख बनाया हुण तुहाडे कोल अधिकार है कि तुसी अपने वर्गे होर सिख अगे बना सकदे हो। पारस ने पारस बना दिता। पारस परसिया पारस होए जां तेरा मन भाणे जदों जेड़े जीव तेरे मन नू भा गए चंगे लग गए। हमरा पद पाया आप गवाया निरला ज्ञान विचारे। जिस जीव ने आपा भाव गवा लिया उन्हें अमर अटल पदवी प्राप्त कर ली। पर विरले जीव ने जेड़े इस तरह दे ज्ञान दी विचार करदे हन। नानक भगत सोहन दर साचा साचे के वापारे। चौथे पदे दी सतगुरु जी संपूर्णता कर रहे ने, हे नानक भगत तेरे दर ते शोभदे ने क्योंकि वो सच्चे नाम दे वणजारे बन जांदे हन। भूख प्यासो आथ क्यों दर जाए सा जीओ। अखीरले पदे वे सतगुरु जोदड़ी करदे ने, मालक जी जे साडे मना विच मोह माया दी भुख ते प्यास है फिर असी तेरे दर ते किवें पहुंच सकदे आं। सतगुर पूछो जाए नाम ध्याए सा जीओ। भाई मैं ते अपने सतगुरु नू जाके पुछा ते सतगुरु अग्यों यही कहणगे भाई परमात्मा दा नाम ध्याया करो। साहब कहिंदे मैं अपना गुरपूछ देखिया अवर नाही थाउ हर बिन जीओ जल बल जाओ। गुरु ने यही हुक्म कीता। सच नाम ते आए साच चवाए
गुरमुख साच पछाणा। गुरु ने यही प्रेरणा की कि सच्चे नाम नूं ध्योना चाहिए, इस करके साहब कह रहे ने मैं सदा अपनी रसना तो नाम ही उचारण करा ते गुरु दे राही नाम त्या के उस सच नाल जान पछाण कर लवा। दीना नाथ दयाल निरंजन आन दिन नाम वखाणा। गरीबां दा मालक दया दा घर मोह माया तो रहत प्रभु मैं सदा ही भाई ओदा नाम जपदा हां। करणी कार तुरहो फरमाए आप मुआ मन मारे। इस जीव नूं ए समझ आ गई कि नाम जपण वाली कार मालक ने तुरों ही ए लिखी है कि नाम जपना है ते जिन्ने नाम जप के अपने आप नूं अंदरों वकारां वाले पासे तो मार लिया। नानक नाम महारस मीठा त्रिसना नाम निवारे। ए नानक नाम सब तो श्रेष्ठ अते मिठा है ते प्रभु दे नाम विच जुड़ के ही जेड़ी त्रिशना है वो खत्म हो सकती है। अखीरले पदे दी सतगुरु जी इस प्रकार संपूर्णता कर रहे ने कि दुनिया दे जिन्ने भी रस कस ने सारे फिके हन पर सच्चे नाओ मीठा प्रभु दा नाम सब तो मिठा है। जिवें बाबा फरीद जी ने निरना दिता है फरीदा शक्कर खंड निवात गुड़ माख्यो माझा दुध सबे वस्तु मिठियां रब ना पुजन तुद। हे रबा गुड़ मिठा है मझ दा दुध मिठा है शहद मिठा है मिश्री मिठी है पर तेरे नाम दे तुल ए मिठा नहीं पुज सकदा क्योंकि नानक नाम महारस मीठा त्रिश्ना नाम निवारी ते त्रिश्ना जेड़ी है वो नाम दे द्वारा ही खत्म हो सकती है। सरबत संगतां दा धन्नवाद कोटान कोट शुकर अकाल पुरख वाहिगुरु जी दा धन गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह जी दा जिन्हां ने आप कृपा कीती होईयां बेअंत प्रकार दीआं भुल्लां तों आप जी ने खिमा कर देना। आओ अखीरलियां पंक्तियां दा पाठ एक बार फिर सरवण करिए। करणी कार तुरहो फरमाए आप मुआ मन मारे। नानक नाम महारस मीठा तृष्णा नाम निवारे। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु।